अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम खेलेंगे एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। तो चले स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हाँ ये है एक्सट्रीम कार ड्राइविंग और हम ले रहे हैं बुगाटी डिवो और ये ट्रैफिक मोड हम खेल रहे हैं। तो गाइस लेट्स सी कि हम कैसा खेलते हैं और मैं आपको कुछ स्टंट्स करके दिखाऊंगा एक्सट्रीम कार ड्राइविंग में। बहुत मज़ा आने वाला है। या गाइस, तो गाइस हम यहाँ पे आ चुके हैं बुगाटी डिवो। अगर आपको अच्छी लग रही हो और इसका कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलिएगा। या गाइस देखिए अब हम कैसा खेलते हैं। तो गाइस हम यहाँ पे फुल स्पीड में लगाते हैं। शम एयरपोर्ट जाओ, एयरपोर्ट जा रहे हैं हम गाइस। फिर उसके बाद आपको हम डेजर्ट दिखाएंगे। या गाइस आपको बहुत मज़ा आने वाला है आज। तो गाइस यहाँ पे हम फ़ौरन से गाड़ी अपनी भगाते हैं और स्पीड में मोड़ लेते हैं। तो गाइस सामने एयरपोर्ट है। तो गाइस अब हम जाने वाले हैं फुल स्पीड में। ओ ठोक दी। तो गाइस हम फुल स्पीड में जा रहे हैं 300 की, और ये हमने फुल स्पीड से कूदाई ऊपर से। तो गाइस मज़ा आ रहा हो तो लाइक कर देना। ये देखिए गाइस बुगाटी डिवो की लुक। तो गाइस हम फुल स्पीड में, इसने क्या स्टंट मारा है, उल्टी होके सीधा और ये अपने मैदान में सीधी। तो गाइस अब यहाँ से हम टनल में घुमाने लगे गाड़ी। तो लेट्स सी हु इज डिड इट। गाइस क्या खुदाई है इसने, और ये देखते हैं कहाँ कहाँ जा रहा है। ओ ओ ओ गाइस क्या मारा है जहाज को। श्रेम कुछ बोलो तो यार। तो गाइस हम यहाँ बहुत अच्छे अच्छे स्टंट्स कर रहे हैं। अभी थोड़ी देर में हम जाने वाले हैं डेजर्ट। तो गाइस अब ये देखें यहाँ से श्रेम को दार है गाड़ी। तो गाइस अब ये डेजर्ट जा रहा है श्रेम। तो गाइस देखें आप इसका स्टंट पे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। श्रेम अब चलो डेजर्ट चलो। ठीक है, चार्ज चार्ज फुल स्पीड। ऐसे क्या जल्दी नहीं बोल सकते। शॉर्टकट। तो गाइस हम यहाँ पे फुल स्पीड में भगाते हुए, और देखें यहाँ हम डेजर्ट आ चुके हैं और देखें ये पूरी की पूरी पहाड़ी है। तो वैसे पता नहीं क्या ऑन हो गया, वीडियो आ गई है। तो वैसे अभी ये वीडियो चली जाती है। शर्म क्रॉस दबा दो। वैसे पता नहीं कहाँ कहाँ से वीडियोज आ जाती हैं। कौन है विन बिग क्रॉस आ जाओ। क्या टाइम आ रहा है? चलो चलो फुल स्पीड। गैस मज़ा आ रहा हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बी माई फ्रेंड्स। गाइस पहाड़ियाँ अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बी माई फ्रेंड्स। ये देखिए गाइस बड़ा होगा भाई। तो गाइस अभी देखते हैं कि हम क्या करते हैं। तो गाइस फुल स्पीड बुगाटी डिवो चढ़ जाओ। ये तो गाइस चलें पहाड़ी पे शे में एक दफ़ा चढ़ के दिखा दो। ओके गाइस हम पहाड़ी पे चढ़ने वाले हैं। चलो चलो गाड़ी हटियो। तो गाइस ये ट्रैफिक मोड है, बताना भूल गया था। तो गाइस अभी देखें हम पहाड़ी पे चढ़ रहे हैं। गाइस फुल स्पीड अहेड।
तो गाइस फुल स्पीड। श्रेम जल्दी चढ़ जाओ। ओह वाह, क्या चढ़ाई है गाड़ी। तो गाइस अपना ख्याल रखिएगा। तो मज़ा आया तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बी माय फ्रेंड्स। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ।